आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं, वहाँ पे अगर आपका साउंड नहीं आता है, वहाँ पे साउंड आपको म्यूट हो जाता है, तो आपको कैसे आपको सही करना है ताकि आपका साउंड जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के बाद आपका साउंड दिखने लगे और साउंड सुनाई दे। ठीक है दोस्तों, आप सही वीडियो पर क्लिक किए हैं। अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया वीडियो को अच्छे से देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय आपका साउंड क्यों नहीं आता है। तो उसको आपको कैसे इनेबल करना है, कैसे ऑन करना है ताकि आपका साउंड जो है वो आसानी से आ सके। तो आपको इसको इनेबल करने के लिए सिंपली आपको मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो होता है वहाँ पे उसमें आपको एक सेटिंग करना होगा। वो कौन सा सेटिंग इनेबल करना होगा ताकि आपका साउंड अच्छे से आ सके और आपका साउंड रिकॉर्डिंग भी हो सके। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूँगा कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग जैसे आप मोबाइल में करते हैं, ऊपर से स्क्रॉल करते हैं मोबाइल को, और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखते हैं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग कहाँ पे रहता है। ठीक है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं, रिकॉर्डिंग स्क्रीन है। अगर यहाँ से एक रिकॉर्डिंग स्क्रीन करते हैं तो आपका साउंड 1% भी नहीं आएगा। ठीक है, वो क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ से साउंड का जो सेटिंग होता है वो ऑफ रहता है। ठीक है, तो इसको ऑन कैसे करना है मैं इस वीडियो में, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे सिंपली रिकॉर्डिंग स्क्रीन पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से टिक आउट करके एग्री करता हूँ। ठीक है, एग्री करने के बाद यहाँ पे जैसे ही एग्री करता हूँ तो यहाँ पे आपको सारा सेटिंग आपको इनेबल हो जाएगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग साउंड है और डिस्प्ले टच टेम्परेरी है और इमेज क्वालिटी है और डिसेबल नोटिफिकेशन वाइल रिकॉर्डिंग है। ठीक है, यहाँ से 4 से 5 ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे। तो कौन सा ऑप्शन का आपको इनेबल करना है ताकि आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला साउंड जो है वो ऑन हो सके। ठीक है, तो यहाँ पे रिकॉर्ड साउंड जो देख रहा है यहाँ पे आपको ऑप्शन, इस पर सिंपली क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले से जो रिकॉर्डिंग साउंड है वो नन किया गया है। ठीक है, तो यहाँ से नन रहेगा तो आपका साउंड 1% भी नहीं आएगा। कैसे भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कीजिए, कहाँ से भी आप ये सेटिंग से अगर आप करते हैं मोबाइल वाला, तो यहाँ से आपको 1% साउंड नहीं आएगा। ठीक है, अगर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो वहाँ से आपको साउंड मिल जाएगा, लेकिन यहाँ से अगर आप साउंड को रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से साउंड आपको 1% भी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो सिंपली यहाँ पे आपको सही करने के लिए देख सकते हैं पहले से ऑप्शन है नन। अब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन को चूज करके यहाँ पे टिक आउट करना है ताकि आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग का साउंड है जो आपको अच्छे से दिखने लगे और अच्छे से आ जाए। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सिस्टम ऑडियो दिख रहा है, माइक्रोफोन ऑडियो दिख रहा है, सिस्टम ऑडियो एंड माइक्रोफोन साउंड दिख रहा है। ठीक है, तो सिंपली आपको सिस्टम ऑडियो वाला पर ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है, यानी माइक्रोफोन पर कीजिएगा तो जब आप हेडफोन को लगा कर आप साउंड को लेना चाहते हैं, यानी साउंड आपको इनेबल करना चाहते हैं, तो हेडफोन लगा के आप बात कीजिएगा तभी आपका साउंड, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कीजिएगा तभी आपका साउंड निकलेगा। ठीक है, लेकिन मुझे मोबाइल में ही निकालना है तो सिस्टम ऑडियो वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको आ जाना है। ठीक है, अब इमेज मीडिया क्वालिटी पे क्लिक करके यहाँ पे हाई क्वालिटी में आपको साउंड को यहाँ पे अच्छे तरीका अगर आप साउंड सुनना चाहते हैं तो यहाँ पे हाई क्वालिटी में कर देना है। ठीक है, अब यहाँ से करने के बाद आपका सेटिंग इनेबल हो चुका है और अब जब भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कीजिएगा तो आपका साउंड है जो क्लियर लगेगा और आपका साउंड है जो अच्छे से दिखेगा और अच्छा से सुनाई देगा। ठीक है, पहले के जैसा नहीं रहेगा। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलते रहता है।